शेरू शेरू ओ शेरू शेरू और शेरू बात ही नहीं सुन रहा। ये मेरा शेरू है और ये शेरू की माँ है। मैं अभी जो अब घास लेकर आया हूँ इनके लिए, तो ये जो इनको डाला हुआ है अभी ये खा रही हैं। सुबह से जब कोई चीज़ इनको नहीं थी खिलाई पिलाई, पानी पिलाया था बस। वो आपको पता मौसम भी जब अब चेंज हो चुका है, सर्दी सी हो चुकी है, तो पानी भी इतना नहीं पीती, ठंडा मौसम हो गया। तो मैं इनके लिए लेकर आया था फिर चारा जो अभी डाला हुआ ये खा रहे हैं चारा। ओए शेरू मारता है बगैरत आगे से। आज भूखा भाई, आज बात ही नहीं सुन रहा। ओए वो मार रही हैं एक दूसरे को। अब मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें।